हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी विल लर्न लेसन जीके लेसन 3 अबाउट बर्ड्स, हमारे पक्षी। ठीक है ना, तो अपन पढ़ना स्टार्ट करते हैं। लुक एट द पिक्चर्स ऑफ सम कॉमन बर्ड्स गिवन बिलो। आपको कुछ पिक्चर्स, कुछ चित्र नीचे दिए हुए हैं पक्षियों के। ठीक है ना, तो आपको उनको देखना है। चूज द करेक्ट नेम फ्रॉम द बॉक्स। जो आपको क्या है, ये जो बॉक्स बना हुआ ना, ये बॉक्स बना है, इसमें आपको कुछ बर्ड्स के नाम दिए हुए हैं। तो इन बर्ड्स के नाम को आपको देखना है। और ये जो नीचे दी हुई है ना इमेज, इनमें फिल इन द ब्लैंक्स जो दिए इनको फिल करना है। ठीक है ना, तो अपन स्टार्ट करते हैं। ठीक है ना, फर्स्ट देखो क्या है, PAR फिल इन द ब्लैंक OT। ठीक है ना, तो ये क्या बना है, पैरेट। पैरेट मीन्स तोता। तो इसका राइट आंसर कहाँ है, इस वाले बॉक्स से अपन को देखना है। तो ये सेकेंड में ये पैरेट। ठीक है ना, तो इसकी स्पेलिंग आपको यहाँ पर फिल करनी है। ओके, नेक्स्ट देखना है SPAR ब्लैंक OW। ये क्या है, स्पैरो। ठीक है ना, चिड़िया। तो इसका देखना है, इसका राइट आंसर कहाँ लिखा है, इस बॉक्स में। इस बॉक्स में अपन को देखना है कहाँ लिखा है, ये फर्स्ट वाले में, फर्स्ट ऑप्शन ही लिखा है ये स्पैरो। ठीक है ना, तो आपको यहाँ पर ये स्पैरो की स्पेलिंग फिल करके कंप्लीट करनी है। नेक्स्ट अपन देखते हैं DU फिल इन द ब्लैंक K। तो आपको यहाँ पर क्या देखना है, डक मीन्स बतख, ये लिखा है ये इस वाले ऑप्शन में DUCK। तो आपको यहाँ पर जहाँ फिल इन द ब्लैंक है वहाँ पर C फिल करना है। ओके, नेक्स्ट अपन आते हैं C फिल इन द ब्लैंक OW, क्रोमिस कौआ, ये लिखा है, इसकी स्पेलिंग यहाँ पे लिखी है, यहाँ पे आपको फिल करना है। तो ये स्पेलिंग कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्रोमिस कौआ। नेक्स्ट अपन देखते हैं P फिल इन द ब्लैंक्स GEON। देखो इसकी स्पेलिंग कहाँ लिखी है, ये फोर्थ ऑप्शन है PIGEON, पिजन मीन्स कबूतर। आपको यहाँ पे फिल करना है। ठीक है ना, नेक्स्ट H फिल इन द ब्लैंक EN। तो ये क्या है, मुर्गी। ठीक है ना, इसका अपन को देखना राइट आंसर कहाँ लिखा है, ये लास्ट में लिखा है HEN। तो आपको यहाँ पर फिल करना है। ठीक है ना, नेक्स्ट अपन देखते हैं PE फिल इन द ब्लैंक COCK। ये क्या है, पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। तो आपको ये थर्ड वाले ऑप्शन में देखो, इस बॉक्स में देखो, थर्ड में आपको दिया है पिकॉक की स्पेलिंग। ठीक है ना, ये पिकॉक की स्पेलिंग आपको यहाँ पर फिल करनी है इस वाले बॉक्स पर। ठीक है ना, ठीक है स्टूडेंट्स, आपको समझ में आ गया होगा। ओके स्टूडेंट्स।